हे गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ एयरसॉफ्टगनिंडिया। एयरसॉफ्टगनिंडिया के नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज जो हमारे पास दो अमेजिंग गन है, दैट इज SP-01 शैडो। दिस इज बैक इन स्टॉक, बहुत लिमिटेड क्वांटिटी स्टॉक में आया है, जो लोगों को पता है ये आउट ऑफ स्टॉक था। एंड CZ75 ये भी स्टॉक में आ गया है, ये भी बहुत ही लिमिटेड क्वांटिटी में है। ये दोनों गन आइडेंटिकल है, दोनों गन ऑलमोस्ट सेम है। दोनों गन में बीबीज डलती हैं। .177 का 4.5 mm का बीबी डलता है। आपको पता 4.5 mm के बीबी के लिए इंडिया में लाइसेंस की जरूरत नहीं है। एंड इन सबके अंदर 12 ग्राम का CO2 लगता है। ये एयरसॉफ्टगनिंडिया का 12 ग्राम का CO2 है। नाउ आपको दोनों को कंपेयर कर देते हैं कि क्या क्या इसके अंदर जो है डिफरेंसेस हैं। पहले हम बात करेंगे CZ75 का। पहले आप देखिए CZ75 कैलिबर 9 पैरा लिखा हुआ है, क्योंकि असली गन की कॉपी है। बहुत ही कूल है। ये मेड इन ताइवान है और ये ऑलमोस्ट मेटल है। ये मेटल स्लाइड, ये जो आप पूरा देख रहे हो ना, ये बिल्कुल लगता ही नहीं है कि ये पॉलीकार्बोनेट से बना हुआ है इसका ग्रिप, बट ये ऊपर का स्लाइड जो है मेटल है। रियलिस्टिक ब्लोबैक ये मैंने चलाया हुआ है एंड बिलीव में दिस इज वेरी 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 कूल ब्लोबैक। बहुत ज्यादा अच्छा इस पे ब्लोबैक आता है, रियलिस्टिक ब्लोबैक आता है। फुल्ली लाइसेंस्ड बाय सिस्का जब्रोजुका। आई नो, ये मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ, बहुत ही ज्यादा चेक रिपब्लिक से ये सारी गन्स लाइसेंस्ड हैं। और आप देख सकते हो इधर चेक रिपब्लिक की भाषा में लिखा हुआ है एंड वेरी नाइस गाइस। अब इसकी थोड़ी फीचर्स को पढ़ देते हैं। इसकी लंबाई 210 mm है, वेट 950 ग्राम है, 4.5 mm है, 17 राउंड इसके अंदर डल सकते हैं। 1.5 जॉल इसका पावर है और 312 फीट पर सेकेंड इसकी पावर जो है FPS है। 312 इसका याद रखिएगा। बहुत ही अच्छी गन, बहुत ही अच्छी, बहुत ही कूल लगती है। नाउ ये है CZ75 SP-01 शैडो। ये भी उसके ऐसा है, बट ये थोड़ा सा भारी मुझे महसूस हो रहा है, पता नहीं क्यों। और इसकी सबसे अच्छी बात है ये कट बहुत ही शानदार दिखती है। ये इसको बहुत ही अलग बनाता है, सेम इन दोनों में है। अब इसके अंदर क्या खासियत है, ये बहुत ही टैक्टिकल लुक का है। आप देखोगे इसमें लेजर लगाने का जगह नहीं है, इसके अंदर लेजर लगाने का जगह है। इसके सामने का आप देखोगे थोड़ा कूल है। और इसका जो साइट है, अगर आप साइट देख सकते हो उसके ऊपर क्लोजली, यहाँ पे इट इज फाइबर ऑप्टिक साइड। जो लोग शूटिंग करते हैं उनको पता है, इससे थोड़ा सा निशाना लगाने में इजी होता है। बाकी इसका सब कुछ ऑलमोस्ट सेम है। ऑलमोस्ट में बात कर रहा हूँ कि इसका थोड़ा सा इसकी लुक जो है टैक्टिकल है। एंड इसका मैं थोड़ा सा आपको पढ़ के बताता हूँ इसके फीचर्स क्या हैं। इसकी भी वेट 905 ग्राम है, 9050 ग्राम, 210 mm, 4.5 mm, 17 राउंड इसकी भी कैपेसिटी है, 312 फीट पर सेकंड। तो ऑलमोस्ट दोनों का जो फीचर्स हैं दोनों का सेम है। प्राइस भी ऑलमोस्ट सेम होगा और दोनों दिखते ऑलमोस्ट सेम है। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं, दिस इज द राइट टाइम, गो एंड बाय इट, क्योंकि ये स्टॉक में है। ये बहुत जल्दी आउट ऑफ स्टॉक होने वाला है। तो गो एंड ऑर्डर इट राइट नाउ। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे क्लिक करके आप ऑर्डर कर सकते हैं, या फिर आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल करिए सुबह 10 से शाम के 6 बजे तक, या फिर व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ उस पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, या हमारे वेबसाइट पे जाइए, वहां पे नीचे कॉल बैक रिक्वेस्ट का एक कॉलम है, वहां पे अपना नंबर डाल करके सेंड कर दीजिए। आपको हम लोग कॉल कर लेंगे 24 घंटे के अंदर। अगर ये सब भी आपसे नहीं हो रहा है तो जस्ट डू वन थिंग, हमें मेल करिए Airsoftgunindia AIRSOFT gunindia@gmail.com पे। और गाइज, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आप उसको क्रेडिट कार्ड से भी परचेस कर सकते हैं। जब आप वेबसाइट पे ऑर्डर करिए, प्लीज हमें मैसेज करिए कि आपको क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना है। विल सेंड यू द क्रेडिट कार्ड पेमेंट लिंक। और आप चाहें तो उसको क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करके EMI में भी कन्वर्ट करवा सकते हैं। सो गो एंड ऑर्डर राइट नाउ। लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आई एम गोना सी यू वेरी सून।